जो चोर गाड़ी चुरा कर ले जा रहा है आज उस गाड़ी का पापड़ बनेगा। अरे इस गाड़ी को चोर चुरा कर ले जा रहा। तो दोस्तों पापड़ बनने से पहले अगर आपके पास एक तरफ आईफोन और दूसरी तरफ माँ हो तो आप किसको पसंद करोगे? मेरी तरह माँ को पसंद करने वाले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। अरे बाप रे, इसका तो बहुत बुरी तरह से पापड़ बन गया।